हेलो सांग मैंने वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज मु बहुत तटरे आम सब रेडी होगी बाहरलु कहीं ट्रेन टाइम जेहेतु हो जाता। तो आम एत तटरे थिलु ड्राइवर अंकल को मानना पड़ो कि बहुत स्पीड रे गाड़ी चलेगी गले। तो फाइनाली आसिक आम पहुँच गलु कटक स्टेशन रे। हाँ यहाँ आम झीर थिला फास्ट टाइम ट्रेन रे सफर। तो से तो बहुत एक्साइटेड थिला से आम सागर भी से जोर जोर चलुची। तो समस्ते आसी आम आम निज निज सीट्रे बसीगलु सीना कि टिकेट्र आमर सब कन्फ्यूजन चलता किए कौटी बस कौन बस क्या बहुत ही आम जाइलु। और देखिपे मोर केते ही सामान समस्त आनी मो सीट ही सामान थोड़ी थोड़ी मुझे बसबी कौटी। ट्रेन भी बहुत समय वेट कला ठियाला से आम भाविलु लेट हो गला कि किसी एमती लेट नहीं बास मु मोर सब बिछे देगी मु मोर शोई पड़ली कहीं मत ट्रेन में शोवा ही भल लगे। तो सकाल सकाल उठी मुझे देखला बेलू बा जो सीनेरी थिला मस्त ही लगुला। तापर आम झिया आसिक मो पाखे बस जाइए कौच कि तो गीत एंजॉय करी ब्रेकफास्ट भी एंजॉय कलु आ सहित व्यू एंजॉय कलु। समस्ते निज निज जगार शोई किए फोन देखते झील आमर कुरकुरी खावाटा सरुना क्या तार फेवरेट ना ट्रेन सारा से खाऊँ कुरकुरी आ बुलूँ आउ कि तो काम ही नहीं। तो फाइनाली आम आसिक पहुँची जाइए गुंटूर स्टेशन आंध्र प्रदेश रे। तो देखिपे मो लगेज केते बड़ मुझे क्यारी करके जाऊँगी आउे आम आसी होटेल रे स्टे कलु आपर कौन है जानी मो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करदे। जय जगन्नाथ।